कभी कहो स्पीच दे सुसंड का ये जो है हमारे देखो, ये सुसंड है। देखो नहीं, देखिए बड़े छोटे सब रहते हैं इसमें। हेलो मेरा बेटा को जो घूम रहा हाय फ्रेंड्स, सुरसंड है, सुरसंड। ये है सुरसंड। हारू सुरसंड है, देखो देखो मेरा ससुर हार दिया है भगवान ने इसको। ये सुरसंड बूढ़ा पोकड़ है। यहाँ पर भगवान आए थे और बोल के गए हमको कि ये यहाँ पर बाढ़ आने वाला है। बाढ़ की संभावना नहीं थी। देखिए छुपना यार, का है इसे बताओ।